शिवी टीवी उन्हें भेडिया खा जाता अब्बू खां को कभी समझ नहीं आता कि बकरियों का इतना ध्यान रखने के बावजूद भी वे भेडिये का भोजन बरना क्यों पसंद करती थी जब ऐसा कई बार हुआ तो उन्होंने बकरी न पालने का निश्चय किया किन्तु कुछ दिन बीते और बड़े मिया एक सवा साल की छोटी सी बकरी यह सोच कर ले आए कि छोटी लूगा तो हिल मिल जाएगी और भागेगी नहीं अब्बू खांने उसके सुन्दर रूप को देख उसका नाम चांदनी रखा उन्होंने उसके रहने की अलग व्यवस्था की यह सोच कर कि शायद बकरिया आंगन में घबरा जाती है घर के बाहर खाली जगह में चारो और कांटे लगा दिये जिससे कोई आ जा ना सके वर चांदनी को लंबी रस्सी से बांध दिया उन्हें यकीन था कि चांदनी कहीं नहीं भागेगी परन्तु स्वतंतरता की चाह किसे नहीं होती वह जब पहाड की चोटियां देखती तो अपनी रस्सी खीच दर्द भरी आवाज में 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 करती बड़े मिया समझ गए कि वह भी जाना चाहती है तो उन्होंने उससे पूछा कि मैं तुझे इतना प्यार देता हूँ फिर भी तू क्यों जाना चाहती है तो इस पर वह बोली मुझे कोई तकलीफ नहीं है उन्होंने पूछा रसी लंबी करूँ क्या तो वह बोली नहीं उन्होंने पूछा क्या चारती है तो उसने जवाब दिया पहाड पर जाना है तब अबू खा को गुसा आया और बोले वहाँ भेडिया रहता है आएगा तो क्या करेगी तो चांदनी बोली अल्ला ने दो सींग दिये हैं यह सुनकर अबू खाने गुसे में चांदनी को कोठरी में बंद कर दिया पर खिड़की बंद करना भूल गए और मौका पाते ही चांदनी बाहर आ गई और सीधा पहाड पर पहुँच कई उसकी खुशी का कोई ठिकाना न रहा दिन भर और बक्रियों के साथ घूमती रही धीरे धीरे अंधेरा होने लगा और एक तरफ से खूं खूं की आवाज आई तो चांदनी को भेडिये का ध्यान आया तभी नीचे से अब्बू खां की सीटी की आवाज आई वे कोशिश कर रहे थे कि चांदनी लोट आए चांदनी का मन किया लोट जाए परन्तो उसे रसी, खूंटा और कांटों से घिरा बाड़ा याद आ गया तभी पत्तों की खड़कड़ाट की आवाज आई चांदनी ने देखा तो भेडिया जमीन पर पैठा था और बकरी को देख कर बोला वाँ, अब्बू खां की बकरी, खूब खिला पिला कर मोटा किया है चांदनी ने सोचा, क्यूं रात भर लड़कर जाने दू अपने आपको भेडिये को सौप दू पर फिर सोचा, नहीं और सींग जुका कर भिड़ गई उसने खूब बहादुरी से मुकाबला किया परन्तु फिर बेदम होकर जमीन पर लहु लुहान गिर गई और भेडिये ने उससे दबोच लिया पेड़ पर बैठी चडिया देख रही थी और बहस हो रही थी किसकी जीत हुई बहुत सी बोली भेडिया जीता परन्तु एक बुढ़ी चडिया बोली चांदनी जीती